गाइस, ये है मेरे पहली चैनल की वीडियो और आज हम खेलने वाले हैं सबवे सफर। जिन लोगों ने गेम खेला होगा उनको पता होगा कितना मस्त गेम है ये। चलो फिर अब खेलना स्टार्ट करेंगे हम लोग। चलो हाँ, हो गया। अब ऐसे मैंने आज ही कल ही डाउनलोड किया है, इसलिए मेरे को न्यू समझ है, इसलिए एरो दिखा रहे बोल ऐसे करो। बल्कि मैं इससे पहले भी खेल चुका हूँ, मैं फ़ोन में खेलता था। और वैसे ये मेरे लिए बहुत हार्ड भी है क्योंकि ये साइड में 2 ब्लैक लाइन्स को देख ही रही हो। ऐसा हो गया क्योंकि मैं टैब में खेल रहा हूँ। देखो ये हॉर बॉडी का भी बता रहा है। और मैं आप लोग को बोर नहीं करूँगा, मैं यहाँ इसके बाद गाना लगा दूँगा।
वीडियो में मैं इसी को क्रैक करने की कोशिश करूँगा। उसके लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब हाइप कर देना। अगले वीडियो मैं लाऊंगा जल्दी। बाय।